guys, welcome back to my channel Beauty Getaways. I hope you all are doing absolutely well. मेरा नाम है रूपल और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाती हूँ on makeup, skin care, product reviews, etc. So in case you're interested in these type of contents, please make sure that you subscribe to my channel और पास वाले बेल नोटिफिकेशन बटन को भी क्लिक कर देना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे हेयर कंडीशनर्स के बारे में फॉर एक्सट्रीमली रफ, ड्राई एंड फ्रिजी हेयर। तो आज की वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी हाउ यू शुड चूज द करेक्ट कंडीशनर फॉर दिस टाइप ऑफ हेयर एंड ऑल्सो माई टॉप 3 रिकमेंडेड हेयर कंडीशनर्स फॉर दिस हेयर टाइप। सो विदाउट मच फर्दर अडू लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों पहले आपको बता दूं दैट द फर्स्ट रूल टू सिलेक्ट योर कंडीशनर फॉर दिस टाइप ऑफ हेयर इज दैट कि आपके जो कंडीशनर है वो बिल्कुल सिलिकॉन फ्री होने चाहिए। अब आप पूछेंगे कि क्यों? देखिए सिलिकॉन इज बेसिकली अ मिनरल, लेकिन जो मॉडर्न डे सिलिकॉन्स होते हैं जो मैक्सिमम कंपनीज अपने हेयर कंडीशनर्स में यूज करते हैं दे आर नथिंग बट मैन मेड प्लास्टिक्स जो आपको मिसलीड करता है कि आपके हेयर स्मूथ एंड कंडीशनड हो गए हैं, लेकिन रियलिटी में आपके बाल ये फेक प्लास्टिक के एक स्लिपरी कोटिंग से कवर हो जाता है। एंड माइंड यू ये जो सिलिकॉन है ये आपके बालों से रिमूव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इनफैक्ट ये आपके बालों पर एक बिल्डअप क्रिएट करता रहता है और धीरे धीरे आपके बालों को ड्राई और डल बनाता है एंड फाइनली इट लीड्स टू हेयर ब्रेकेज। सिलिकॉन्स के और भी बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है, जैसे कि ये आपके सेल रिन्यूअल प्रोसेस में इंटरफेयर करता है, प्लस क्योंकि ये आपके हेयर शाफ्ट में एक बैरियर सा क्रिएट करता है देयरफॉर इट डजंट अलाउ गुड इंग्रेडिएंट्स टू पेनिट्रेट इन योर हेयर। सो देयरफॉर दिस इज वन इंग्रेडिएंट व्हिच यू शुड डेफिनेटली अवॉइड व्हाइल परचेजिंग योर कंडीशनर एंड यू शुड डेफिनेटली रीड द इंग्रेडिएंट लिस्ट बिफोर परचेजिंग योर कंडीशनर। अब आपको कैसे पता चलेगा दैट आपके जो कंडीशनर है उसमें सिलिकॉन्स है? सो इट्स वेरी सिंपल, जस्ट लुक एट द इंग्रेडिएंट लिस्ट एंड लुक फॉर द वर्ड्स व्हिच एंड्स विद कोन्स, कनोल्स, सिलेन्स एंड सिलॉक्सेंस। फॉर एग्जांपल अगर आप डव कंडीशनर को कंसिडर करें तो आप देख सकते हैं कि द थर्ड इंग्रेडिएंट इज डिमेथिकोन एंड एमोडिमेथिकोन। सो दिस इज बेसिकली अ सिलिकॉन और अगर आपको रफ, ड्राई और फ्रिजी हेयर है therefore avoid this conditioner. Now coming to the 3 conditioners that I would like to recommend जो मैं use करती हूँ and personally I am a fan of these 3 conditioners. Okay, so the first conditioner that I would like to recommend is the Re-Equal Babasu Anti-Frizz and Smoothing Hair Conditioner. ये जो कंडीशनर है ये सिलिकॉन फ्री है एंड सल्फेट फ्री है। इसका जो प्राइस है वो है ₹350 और उसमें आपको मिलता है 150 ml ऑफ प्रोडक्ट। इसका जो पैकेजिंग है ये बहुत ही ज़्यादा ट्रैवल फ्रेंडली है क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये एक ट्यूब में आता है तो बहुत कन्वीनियंट है और आप इसको कहीं पे भी ले जा सकते हैं अपने साथ। ये जो कंडीशनर है ये बेसिकली ऑल हेयर टाइप्स के लिए है, लेकिन स्पेशली जिनको रफ, ड्राई और फ्रिजी हेयर है ये कंडीशनर आपके लिए बहुत अच्छा काम कर सकता है बिकॉज मैं पर्सनली इसको यूज करती for my frizzy hair and I see a lot of difference after applying this product. So I think this one is something you should definitely try out. My next recommendation is Wow Skin Science Moroccan Argan Oil Hair Conditioner. ये जो प्रोडक्ट है ये 2 साइजेस में अवेलेबल है। वन इज 100 ml जिसका प्राइस है ₹150 और ये जो मेरे पास है ये है 300 ml जिसका प्राइस है ₹549। इस कंडीशनर में पैराबेन्स, सिलिकॉन्स, मिनरल ऑयल, कलर कुछ भी नहीं है। therefore this is also not going to leave a residue on your hair. अगर आप पैकेजिंग की बात करें तो ये जो प्रोडक्ट है ये एक पम्प बॉटल में आता है। ये 300 ml का प्रोडक्ट पम्प बॉटल में आता है, जो 100 ml का प्रोडक्ट है वो एक ऐसे फ्लिप टॉप बॉटल में आता है। ट्रैवल फ्रेंडली की अगर बात करें तो डेफिनेटली द 100 ml पैकेजिंग इज मोर ट्रैवल फ्रेंडली बिकॉज आई डोंट प्रेफर ट्रैवलिंग विद पम्प बॉटल्स क्योंकि प्रोडक्ट स्पिल होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन one thing that I really love about this packaging is कि ये जो पैकेजिंग है, ये जो पंप बॉटल है इसमें एक लॉक सिस्टम है। जैसे आप देख सकते हैं कि now it is not locked so the product will easily come out. लेकिन अगर आप इसको बस ये जो पंप बॉटल है इसको बस टर्न कर दे और ये लॉक हो जाता है तो आप जितना भी इसको प्रेस करें the product will not come out. So this is something I totally prefer.
मोरोक्कन आर्गन ऑयल इज समथिंग जो बहुत ज़्यादा फेमस है इन हेयर केयर एंड इट इज़ नोन टू स्मूदन योर हेयर, मेक इट सॉफ्ट एंड फ्रिज फ्री, एंड दिस इज एग्जैक्टली व्हाट दिस प्रोडक्ट डज टू माई हेयर। मैं इस प्रोडक्ट को पर्सनली बहुत ज़्यादा प्रेफर करती हूँ क्योंकि ये मेरे बालों को बहुत सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाता है, एंड द मेन थिंग फॉर विच आई प्रेफर दिस प्रोडक्ट इज दैट ये मेरे बालों के जो फ्रिज है उसको टोटली एलिमिनेट करता है। सो आई टोटली रेकमेंड दिस प्रोडक्ट और मैं चाहती हूँ कि आप इसको एक बार जरूर ट्राई कीजिए। सो माई नेक्स्ट रिकमेंडेशन इज नॉट अ बेसिक कंडीशनर, इन फैक्ट इट इज अ हेयर मास्क जिसको आप कंडीशनर की तरह भी यूज कर सकते हैं। आई एम टॉकिंग अबाउट जोवीज आर्गन ऑयल हेयर स्पा मास्क। इसको मैं कंडीशनर की तरह भी यूज करती हूँ, लाइक आफ्टर शैम्पूइंग माई हेयर आई अप्लाई दिस और 2-3 मिनट तक रखती हूँ एंड देन आई वॉश इट ऑफ। इसके अलावा इसको मैं हेयर स्पा के लिए भी यूज करती हूँ, लाइक आई अप्लाई इट फॉर 20 to 30 मिनट्स और मैं एक हॉट टॉवल को रैप कर देती हूँ अपने बालों पे एंड देन आई वॉश इट ऑफ। सो हाउ एवर यू यूज दिस प्रोडक्ट, ये आपके बालों को बहुत अच्छे से ट्रीट करता है, आपके बालों को सॉफ्ट स्मूथ सिल्की बनाता है, प्लस फ्रिज को ये एलिमिनेट करता है क्योंकि इस प्रोडक्ट में ना बहुत अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जैसे कि ऑब्वियसली आर्गन ऑयल तो है ही, उसके अलावा यू हैव कोको बटर, कोकोनट ऑयल, एवोकाडो ऑयल, भृंगराज एक्सट्रैक्ट एक्सेट्रा। सो डेफिनेटली ये आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है एंड इसका जो प्राइस है वो है ₹460 और इसमें आपको मिलता है 200 ग्राम ऑफ प्रोडक्ट। सो गाइज दीज वर द 3 कंडीशनर्स जो मैं पर्सनली यूज करती हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा फायदा मिला है इनसे, एंड मैं आपको रेकमेंड करती हूँ एंड आई होप कि आपको भी इनसे बहुत फायदा मिले। एंड दैट वाज इट फॉर टुडे। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। इफ यस, प्लीज डोंट फॉरगेट टू गिव इट अ बिग थम्स अप एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल फॉर मोर सच कंटेंट्स। I'll meet you again in my next video very soon. Till then, you take good care of yourself. Bye.